सो गाइस ये हाल होता है जब आप अपनी गाड़ी करोल बाग लेके आते हो, कुछ पाने के लिए कुछ करवाना तो पड़ेगा ही। सो फाइनली गाइस गाड़ी इज रेडी राइट नाउ, देख सकते हो आप। इसमें सीट कवर्स करवाए हैं हमने, सीट कवर्स करवाए हैं, कल एंड्रॉयड कारप्ले, और स्टीयरिंग में इसके कंट्रोल्स लगवाए हैं, और स्टीयरिंग कवर चढ़वाया है, मैट्स लगवाए हैं, फ्लोरिंग करवाई है, स्पीकर लगवाए हैं, और पावर विंडो करवाई है, साथ ही साथ सेंटर लॉकिंग करवाई है। एंड ये सब हमने करवाया है डिजिटल कार श्रृंगार से।